तो भाई आज सुबह सुबह आया मेरे पास जियो का एक मोबाइल जो कि डेड कंडीशन में है। ये कस्टमर का कहना है ये चलते चलते बंद हो गया, और इस पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम इसमें बैटरी कनेक्ट करते ही अगर मैं इसे बटन की मदद से ऑन करूँ, ऐसे ऑन तो बटन की मदद से ही होता है, अचानक हुआ था। ठीक है। तो ऑन होते होते सिर्फ ये वाइब्रेट कर रहा है और कुछ रिस्पांस नहीं दे रहा है। तो कंप्यूटर में से ऐसा कुछ टूल आया नहीं है जो सिर्फ जियो स्पेशली होता है। तो इसको मुझे UMT के कोई सॉफ्टवेयर के टूल से करके देखना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं इसका ऐसा फिक्स किया है इसका लॉन्ग वीडियो तो कमेंट करें लॉन्ग वीडियो। और टाइम पास के लिए थोड़ा सा इसके शीशा में थोड़ा अपना चेहरा देख लूँ। वैसे हैंडसम तो मैं हूँ ही थोड़ा बहुत।